क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? जैसे ही धूप में कदम रखा, अच्छू! आखिर सूरज की रोशनी और छींक का क्या कनेक्शन है भाई? हमारे चेहरे पर नसों का एक नेटवर्क होता है जिसे कहते हैं ट्राइजेमिनल नर्व। इसका काम है नाक की खुजली और चेहरे के सिग्नल्स दिमाग तक पहुंचाना। इसके ठीक पास से गुजरती है ऑप्टिक नर्व, जो आंखों से रोशनी का सिग्नल ले जाती है। विज्ञान की भाषा में इसे अच्छू सिंड्रोम कहते हैं। जब अचानक तेज रोशनी आंखों पर पड़ती है तो सिग्नल्स का शॉर्ट सर्किट हो जाता है। ऑप्टिक नर्व का सिग्नल ट्राइजेमिनल नर्व में चला जाता है। दिमाग को लगता है कि सिग्नल नाक से आया है और वो कमांड देता है, चीखो, इतनी जोर से कि भूकंप आ जाए। ये पूरी तरह जेनेटिक है और दुनिया के हर चौथे इंसान के साथ होता है। तो अगली बार बाहर जाते वक्त सनग्लासेस पहनना मत भूलना। क्या आपको भी धूप में छींक आती है? कमेंट्स में बताओ और ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करो।